एवरीवन, आज मैं लाई हूँ अनबॉक्सिंग पार्ट 2 आप सबके साथ शेयर करने के लिए। सो मेरे पापा के फ्रेंड ने अमेरिका से मेरे लिए एक चॉकलेट भेजी, आप देख सकते हो। और ये अमेरिका की सबसे वायरल और सबसे फेमस चॉकलेट है। ये बहुत महंगी मिलती है। सो अभी इसको अनबॉक्स करके देखते हो, ट्राई करके देखते हैं कि ये चॉकलेट कैसी है। दिखने में तो बहुत अच्छी है। वाओ, लेट्स ट्राई। ये बहुत अच्छी है और डार्क चॉकलेट है तो मुझे और अच्छी चाहिए। सो गाइस, अगर आपको ऐसी और वीडियोस चाहिए प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करो और सब्सक्राइब करो। बाय बाय।